ओके आज का टॉपिक है अस्कल्टेशन एंड लोकेशन ऑफ द एफएचएस फीटल हार्ट साउंड। ओके ये देखो यहाँ पे अस्कल्टेशन हो रहा है फीटल हार्ट साउंड का। ओके देन इस पर फोकस करेंगे अपन लोकेशन ऑफ द एफएचएस, जिसमें प्रेजेंटेशन डिफरेंट पोजीशन देखने को मिलेगा। तो फर्स्ट क्या है, आरएसपी यानी राइट सैक्रम पोस्टीरियर। ओके देन एलएसपी लेफ्ट सैक्रम पोस्टीरियर, आरओपी राइट ऑक्सीपुट पोस्टीरियर, RSA राइट सैक्रम एंटीरियर, LSA लेफ्ट सैक्रम एंटीरियर, देन LOP लेफ्ट ऑक्सीपुट पोस्टीरियर, ROA राइट ऑक्सीपुट एंटीरियर, यहाँ पे लोकेटेड होगा LOA लेफ्ट ऑक्सीपुट एंटीरियर। ओके RMA राइट मेंटो एंटीरियर, यहाँ पे राइट मेंटो, एंड LMA लेफ्ट मेंटो